शुक्रवार को भारतीय चमार महासभा के बैनर तले संगठन के पदाधिकारियों ने जिलाधिकारी को संबोधित ज्ञापन राकेश वर्मा, जिला महासचिव सुल्तानपुर के नेतृत्व में एडीएम प्रशासन को सौंपते हुए आईजीआरएस विभाग में तैनात कर्मचारी पर गंभीर आरोप लगाए। संगठन ने मांग की है कि प्रकरण की निष्पक्ष जांच कर कठोर कार्रवाई की जाए ताकि आम नागरिकों का विश्वास प्रशासन पर कायम रहे। ज्ञापन में कहा गया है कि जय सिंहपुर गड़ोली निवासी युवक अंकित विश्वकर्मा का आवेदन मार्च में लंबित था। जब उन्होंने निस्तारण की गुहार लगाई तो कर्मचारी अनु गुप्ता ने गाली गलौज करते हुए कहा कि क्या मैं तुम्हारे बाप का नौकर हूं जैसी अभद्र टिप्पणी कर दी। संगठन ने आरोप लगाया कि ये पहली बार नहीं है जब इस कर्मचारी पर सवाल उठे हो। क्या नाम है आपका? संगठन क्या है? पद क्या है? मैं भारतीय चमार महासभा का राष्ट्रीय प्रवक्ता हूँ, एडवोकेट तिलकधारी गौतम। क्या मामला था जिसको लेकर के आप? ये था कि जिलाधिकारी सुल्तानपुर के कार्यालय में एक आईजीआरएस पटल है जहाँ अनु कुमार गुप्ता जी देखते हैं वह पटल, और उनका कार्य व्यवहार इतना गंदा है और इतने अपशब्दों का प्रयोग करते हैं। कई शिकायतें उनके बारे में प्राप्त हुई हमारे संगठन के कार्यकर्ताओं को। तो आज एक ज्ञापन जो है जिलाधिकारी के नाम से संबोधित करके तो सिटी मजिस्ट्रेट को दिया गया और उनसे अनुरोध किया गया कि उनका जो कार्य और व्यवहार और आचरण है इसके बारे में जांच करा ली जाए। हमारे एक कार्यकर्ता के बारे में उन्होंने बहुत अपशब्द कहा, अंकित विश्वकर्मा, जिसकी दरखास्त 1 महीने पहले से पेंडिंग थी। मैंने दरखास्त के बारे में पता करने के लिए गया तो वहाँ वो कह रहे हैं कि मैं तुम्हारे बाप का नौकर हूँ। तो जो सरकारी कर्मचारी है पब्लिक डीलिंग के पटल पर बैठा हुआ है और इस प्रकार के शब्दों का प्रयोग करेगा तो मैं नहीं समझता हूँ कि उसको उस पटल पर रहने। मांग क्या है आपकी? मांग ये है कि उसको वहाँ से हटाया जाए और उनके खिलाफ इस प्रकार के कार्य व्यवहार आचरण जो कर रहे हैं उसकी जांच कराई जाए। ठीक। राजनीति हो या क्रिकेट, देश विदेश की ब्रेकिंग हो या आपके मोहल्ले की बड़ी खबर, सब मिलेगा एक ही ऐप में, सबसे तेज और भरोसेमंद। अभी डाउनलोड करें दैनिक भास्कर डिजिटल।